इस दादी के पास एक अनोखी सफेद कबूतरी होती है जो हर रोज, हर मिनट, हर सेकंड सोने के लाखों अंडों को देती है। दादी सोने के अंडों को बेचने बाजार निकल आती है और फिर दादी बाजार से एक और कबूतरी खरीद लाती है। अब दादी के पास 2 कबूतरी हो जाती हैं, लेकिन एक दिन बाजार वाली कबूतरी सोने के अंडे देने वाली कबूतरी पर आक्रमण कर देती है और सोने के अंडे देने वाली कबूतरी मर जाती है। इसे देखकर दादी फूट फूट कर रोने लगती है और उस बाजार वाली कबूतरी को आग में पका के तीखी चटनी के साथ खा जाती है। फिर दादी रोने लगती है क्योंकि किसी ने लायक नहीं किया।